क्या नाम है आपका? छोटू। अभी क्या हादसा हुआ है? ये पत्थर खदान है, कौन सी खदान है ये? ये पत्थर गिर गया, हमारा भाई 2 सिंह दब गए, हमारा भाई और बाकी मशीन चल रही थी वो भी सब दब गई इसमें। कब की घटना है ये? अभी 1 घंटा पहले की बात है। ये-